व्यूअर्स, क्या आपको रेशा, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी की शिकायत है और रेशा जो है जाने का नाम ही नहीं लेता, तो बलगम जो है वो जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं? तो आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त सी रेमेडी लेके आई हूँ जो बहुत ही आसानी से बन जाती है, जो बहुत आसान से अज्जा है। सबसे पहले हम इस्तेमाल करेंगे इस रेमेडी में चने आपने भुने हुए चने लेने हैं इस रेमेडी के लिए। साथ सौंफ हमने लेनी है, बादाम लेने हैं, तकरीबन 4 टेबलस्पून बादाम है, 4 टेबलस्पून सौंफ है और 4 टेबलस्पून भुने हुए चने हैं। साथ ही शक्कर है, 4 टेबलस्पून शक्कर है। ये तमाम अज्जा आपने रेसिपी में इस्तेमाल करने हैं। सबसे पहले इन तमाम अज्जा को थोड़ा थोड़ा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। सर दर्द, दिमागी कमज़ोरी, नज़र की कमज़ोरी, पट्ठों की कमज़ोरी, वीकनेस में यकीन करें बहुत ही फ़ायदों से ये भरपूर रेसिपी है। बादाम, चनों को और सौंफ को हम थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे, जिससे इसमें जो नमी वगैरह होती है वो भी ख़त्म हो जाएगी। दिमागी कमज़ोरी, दिमागी खुश्की के लिए बेहद मुफीद है। सौंफ जो है आंखों की रोशनी के लिए इंतहाई मुफीद है और साथ ही ये हमारे मैदे के लिए फ़ायदेमंद है, हमारे हाजमे के निज़ाम को दुरुस्त करती है और सौंफ के इस्तेमाल से नज़र और दिमाग दोनों ही बेहतर होते हैं और साथ ही नज़ला ज़ुकाम में तो बेहद फ़ायदेमंद है। देखिए, हमने थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लिया, थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और उसके बाद आपने मिक्सी जार में अच्छे डाल के अच्छे से फ़ाइन आपने पीस लेना है। सौंफ जो है हमारे हाजमे के निज़ाम को दुरुस्त करती है, बहुत ही फ़ायदों से ये भरपूर है, हमारी नज़र को तेज़ करती है। बादाम जो है उसमें बहुत ही ज़्यादा विटामिन्स, मिनरल्स और फाइबर की मिकदार बहुत ज़्यादा पाई जाती है। देखिए, फ़ाइन हमने पाउडर बना लिया, यकीन करें बहुत ही फ़ायदों से ये भरपूर पाउडर बना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे शक्कर। शक्कर चूँकि फ़ायदों से भरपूर होती है और गुड़ को पीस के हम शक्कर बनाते हैं। अगर आपके पास शक्कर मौजूद नहीं है तो आप गुड़ को फ़ाइन पीस लें। 3 to 4 टेबलस्पून आपने शक्कर ऐड कर देनी है। गुड़ जो है इसके अनगिनत फ़ायदे हैं, गले की खराश, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, खून की कमी और रेशा बलगम को जड़ से उखाड़ देता है। गुड़ जो है बहुत ही ताकत से भरपूर होता है, खाने को हज़म करता है। इस तरह के आपने फ़ाइन पाउडर बना लेना है और सुबह और शाम इसका इस्तेमाल करना है। दमे के मरीज़ों के लिए भी गुड़ फ़ायदेमंद है, कब्ज़ के अमराज में बहुत ही फ़ायदेमंद है। सुबह और शाम इस पाउडर का आपने इस्तेमाल करना है। नीम गर्म साथ दूध लें। बादाम जो है कैल्शियम से भरपूर होते हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इसमें नज़र की कमज़ोरी और दिमाग की कमज़ोरी के लिए बेहतरीन, हड्डियों को मजबूत करते हैं, दिमाग को शार्प करते हैं। बादाम जो बच्चे पढ़ाई करते हैं उनके लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद है ये पाउडर। उन बच्चों को ज़रूर आप ये बना कर दें जो ग्रोइंग कैटेगरी के बच्चे हैं, बढ़ती उम्र के बच्चे जो होते हैं, उनके लिए लाजमी ये पाउडर बना कर रखें। उम्मीद है आपको आज की रेमेडी पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।